हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज हम एक्सेस 125 के ऊपर वीडियो बनाने वाले हैं। टॉपिक है कि वो जो डबल स्टैंड है वो बहुत ज़्यादा बजता है, बहुत ज़्यादा नॉइस क्रिएट करता है, तो उसे हम आज देखने वाले हैं। तो उसकी स्प्रिंग और जो रबर रहती है वो आज हम डालेंगे, तो एंड तक वीडियो देखो। चलो फिर, और पहले सब्सक्राइब करना। चलिए फिर, जो यहाँ पर रबर लगता है वो एक्चुअली गिर गया है, जो कि मैंने मार्केट से ला लिया, मतलब शोरूम से, डायरेक्ट शोरूम से ला लिया मैंने। तो अभी यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। और ये मुझे रबर कुछ 6 रुपए में, मुझे 6 रुपए में मुझे गिर गया था। 5 या 6 में आपको भी मिल जाएगा। आप बाहर मार्केट से लेते हो तो और भी आपको सस्ता मिल सकता है। तो जैसे कि आपने देख लिया रबर हमने कैसे इंस्टॉल किया है, तो वैसे आपको भी करना है। तो चलो अभी स्प्रिंग इंस्टॉल करते हैं। तो ये जो पुरानी वाली स्प्रिंग है, तो हम इसे अभी निकाल देंगे। इस वे में तो ये पुराने वाली स्प्रिंग है और इसका टेंशन बहुत ख़राब हो गया है। आप देख सकते हैं इसका टेंशन बहुत ख़राब हो गया है, तो इसके लिए हमें चेंज कर रहे हैं। तो अभी नई वाली इंस्टॉल करेंगे। ये रही नई वाली स्प्रिंग। तो इसे ध्यान से लगाओ, उड़कर आपको ही लग सकती है। इस वे में पहले ऊपर हम लगाएंगे कुछ इस तरह, फिर ऐसे रख के आप देख सकते हो मैंने कुछ स्क्रू ड्राइवर से डाला है। ठीक है, इसे रखना है हमें और लग गया एकदम आराम से। ठीक है, तो जैसे कि आपने देखा कि स्प्रिंग कैसे इंस्टॉल होती है, कैसे लगती है। आप प्लीज़ ध्यान रखो कि उड़ के किसी को लगे ना, नहीं तो अगर छोटा बच्चा भी होगा उसको लग गई तो बहुत ज़ोर से लगेगी, इसके लिए। तो अभी एक छोटा प्लास्टिक का लॉक है, वो कैसे रहता है आपको दिखाऊंगा। लॉक क्लिप रहती है वो वाली, ये जो लॉक क्लिप है, तो ये लॉक क्लिप को लगाना है हमें। इसकी कॉस्ट है समवेयर 7 to 8 रुपीज़। तो चलिए इसे इंस्टॉल करते हैं। तो लॉक को ऐसे रखना है हमें, कुछ इस टाइप से थोड़ा अंदर पुश करना है, और बाद में जो बाहर का बटन है इसे प्रेस करो, तो ये लॉक हो गया अच्छी तरीके से। ठीक है, और ये जो स्प्रिंग, रबर और जो लॉक है, ये मुझे सब मिला के जो टोटल गिरा था, मैंने 4 क्लिप्स मंगाई थी। 4 जो लॉक क्लिप है वो वाली, और एक स्प्रिंग और एक रबर। तो टोटल कॉस्ट मुझे गिरी थी 76 रुपीज़। ठीक है, जो कोई स्प्रिंग की कीमत है 25 रुपीज़ .4, तो पैसे की बराबर से, सॉरी बराबर से। और मतलब 25 की स्प्रिंग है, 7 रुपये की एक पेयर क्लिप लॉक है, और एक स्प्रिंग 25 की, रबर 5 रुपये का। ठीक है, वो GST लगाकर कुछ तो आपको 76 का गिर जाएगा। तो मैंने 4 लॉक क्लिप एक्स्ट्रा मंगा के रखी थी, जो कि 2 यहाँ सामने लग जाएगी, पर 2 स्पेयर में रख देंगे, कभी फ्यूचर में काम आ जाएगी तो। ठीक है, काम आएंगे तो हम ज़रूर से यूज़ करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। टेक केयर, बाय बाय।